हे गाइस, वेलकम बैक टू स्पीड गैराज। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो हमारा एग्जॉस्ट लीक हो जाता है बाइक का, जो हमारी आवाज़ चेंज हो जाती है बिल्कुल एग्जॉस्ट की, उसको कैसे सही किया जाए। ये जो हमारा प्रोसेस रहेगा वो सारी मोटरसाइकिल्स के लिए सेम ही रहेगा। अगर आप चैनल पे न्यू है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को स्किप ना कीजिएगा, एंड तक देखिएगा। इसलिए मैं थोड़ी शॉर्ट वीडियोज़ बनाता हूँ। तो हमारा जो ये जो लीकिंग की आवाज़ कैसी रहती है, मैं पहले आपको वो चेक करा देता हूँ बाइक स्टार्ट करके। आवाज़ आप सुन नहीं सकते हैं अभी। अब ये जो हमारी वॉइस है इसको रिजॉल्व कैसे करा जाए, तो सबसे पहले आपको जो चीज़ देखनी है वो ये रहेगी, जो हमारा नहीं यहाँ एग्जॉस्ट है, एग्जॉस्ट के नीचे कहीं पे कोई होल तो नहीं हुए हुए। ये हमारा पेंट ख़राब है, होल नहीं है हमारे यहाँ पे। और उसके बाद हमें ये वाली जगह देखना होता है, हमारा कोई माइनर वगैरह होल ना हो गया हो जंग लगने की वजह से। तो यहाँ हमारा सारा कुछ ऑल राइट है। अब मैं आपको जो मेन चीज़ रहेगी जहाँ से लीक होता है हमारा, मैं आपको वो बताता हूँ। वो रहेगी हमारा इंजन का ये वाला कंपार्टमेंट। सारी बाइक्स का ये वाली चीज़ कॉमन ही रहेगी। यहाँ पे वाइब्रेशन जितनी होती है तो हमारे ये जो बोल्ट होते हैं वो थोड़े से लूज़ हो जाते हैं टाइम के साथ साथ। 12 नंबर की चाबी से आप इसको इजीली टाइट कर सकते हैं। इसलिए कहते हैं कि टाइम टू टाइम सर्विस पे आप अपनी बाइक की अच्छे से ऑयलिंग कराइए, पूरा चेंज कीजिए। ये बस हमने अच्छे से टाइट कर लिया। मेक श्योर कि हमेशा ये बिल्कुल आप अच्छे से टाइट करें। जैसा कि आप देख सकते हैं अब हमारी आवाज़ बिल्कुल बंद हो चुकी है। वो जो हमारी फर की आवाज़ आ रही थी इसमें, अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो बी श्योर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, और ऐसे छोटे मोटे अपडेट्स जानने के लिए बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लीजिए। बाकी आपकी कोई क्वेरी है तो आप मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग, स्टे ट्यून्ड।